गुड इवनिंग गाइस, मैं हूँ दीपाली पटेल। एंजल दी बुटीक चैनल में आपका स्वागत है। गाइस, खांसी पे मैं एक आज आपको रामबाण उपाय बताना चाहती हूँ, जो मैं खुद उसको एक्सपीरियंस करती हूँ और उसका इफ़ेक्ट भी है, बहुत अच्छा रिज़ल्ट भी है। और वो क्या चीज़ है मैं आपको बताती हूँ। ये तो आप देख ही रहे होंगे, ये तुलसी है। तुलसी आपको कौन सी भी लेनी है, आप कौन सी भी ले सकते हैं, लेकिन ग्रीन वाली पत्ती की जो तुलसी रहती है ना, वो अगर आप लेंगे लाल वाली तुलसी से बेहतर रहेगी, क्योंकि इसका जो रस है ना बहुत अच्छा निकलता है ग्रीन वाली तुलसी का। तो ये जो तुलसी है मैं साफ़ करके ले रही हूँ अच्छे से। ये देखिए 10 रुपये की 5 रुपये की गड्डी है शायद, ये मेरे हस्बैंड लेके आए हैं। तो ये तुलसी जो है वो अच्छे से पहले मैं इसको इसके जो है डंडे वगैरह सब निकाल के साफ़ करके लेती हूँ और फिर आपको बताती हूँ। इसको अच्छे से आपको जितने भी पत्ते हैं वो तोड़ लीजिएगा, ग्रीन पत्ते हैं वो। पूरा हमारा जो है वो साफ़ करके हुआ है, इतना सारा जो तुलसी वो मिला उनको, और ये सारे उसके डंडे निकले। अब इसको हम वॉश करके लेते हैं। तुलसी को अच्छे से वॉश करना है आपको, पानी उसका पूरा निचोड़ना है। अभी आपको क्या करना है, जितने भी तुलसी का आपको ये जो रस निकालना है, उतनी तुलसी हमने ले ली है। अब आपको उसको धो के अच्छे से यहाँ पे हमने ये सिलबट्टा लिया है। सिलबट्टे में हमें अच्छे से इसको कूटना है और कुछ भी इसमें ऐड नहीं करना है, पानी वगैरह कुछ भी नहीं। अभी हम इसे अच्छे से कूटते हैं। अतः हमारा जो है वो कूट के हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, ये 1 चम्मच है, 1 चम्मच से भी कम ही है। हम इसमें थोड़ा सा गुड़ डालेंगे। गुड़ जो होता है ना गाइस, वो हमारा जो ये रहता है, श्वसन नलिका जो होती है हमारी, उसको साफ़ करने का काम करता है। मतलब वो बहुत ही अच्छा ये है। हम उसको खाते हैं ना, तो हमारे जो फेफड़े वगैरह होते हैं, गुड़ चूसने से वो जितने भी हमारे फेफड़ों में ऐसी गंदगी है या फिर कुछ प्रॉब्लम है, तो उसकी वजह से हमें ऑक्सीजन लेने के लिए आसानी हो जाती है। और फेफड़ों के लिए बहुत अच्छा गुड़ होता है। तो हम इसमें 1 चम्मच गुड़ डालेंगे। ये मेरे पास वाइट गुड़ है, वो मैं डाल रही हूँ। रेड गुड़ मेरे पास ख़त्म हो गया है गुड़, तो ये जो मेरे पास अवेलेबल है मैं वो डाल रही हूँ। तो आप इसमें ये मिक्स करके ही कूट लीजिएगा, ताकि गुड़ की वजह से वो मॉइस्चर बहुत छोड़ता है और हमारा जो ये तुलसी का पत्ता है वो बहुत ही अच्छे से बाइंड होगा और एक अच्छे सा उसका रस निकल जाएगा। इसके लिए हमें वो डालना है। तो वापस आपको इसको 5 मिनट ऐसे ही कूटना है। देखिए गाइस, ये पूरा ऐसे सिलबट्टे पे पूरा इसका पेस्ट हुआ है और इसको पानी भी छूट गया है, हमने जो गुड़ डाला है उसके वजह से। अब हम इसको छान लेते हैं। अभी देखिए, ये आपको इसे गालनी में डालना है और अच्छे से जितना इसका रस निकले उतना आपको रस इसका निकालना है। बिल्कुल भी पानी वगैरह आपको नहीं ऐड करना है इसमें। देखिए इससे रस निकल रहा है इसका। पूरा छान के हो चुका है हमारा ये इतना लिक्विड बन गया। ये आधा ग्लास बन गया है, छोटा सा ग्लास है ये इतना हेल्दी है और इतना गुणकारी है कि आप इसको
मतलब सुबह शाम अगर आपने इसको 2 से 3 दिन ले लिया ना, तो आपकी कैसी भी खांसी रहने दो, वो भाग जाएगी, खांसी बिल्कुल भी नहीं आएगी। मेरी 4-5 दिन से थोड़ा सा वीकनेस मुझे लग रहा था, उसके बाद मुझे फिर सर्दी खांसी लग हो गई, उसके बाद फिर इतना खांसी अभी हो रहा है कि अभी मैंने ये कल से पीना चालू किया है, तो अभी मुझे थोड़ा सा ऐसा लग रहा है कि बाबा हाँ अभी थोड़ा कम है। तो अभी भी मैं आज कल और कल शाम को पीऊँगी ताकि सब ठीक हो जाए, खांसी बिल्कुल भी नहीं है। चलिए अब मैं पीती हूँ इसको। तो मेरा ड्रिंक रेडी है, मैं अभी पी रही हूँ इसको। थोड़ा सा कड़वा है और थोड़ा सा गुड़ की वजह से थोड़ा मीठा भी लग रहा है। गाइस मेरा ये ड्रिंक जो है वो कैसे पीऊँ मैं समझ नहीं आ रहा है, बट एक ही सिप में इसको पीना है। पी लिया मैंने अभी। चलिए गाइस, अगर आपको खांसी है बहुत ज़्यादा तो ये आप पी लीजिए, बहुत ही हेल्दी ड्रिंक है ये तुलसी का। और दूसरी बात यह है कि आपके गले में जितनी भी ऐसे खराश रहेगी या गले में कुछ भी गले का प्रॉब्लम हो ना, तो आप इसको पी लीजिए। कुछ नहीं, 2 इंग्रेडिएंट्स है, एक तो तुलसी मिल रहेगी आपको, तुलसी जो है वो ग्रीन तुलसी लेनी है, उसमें गुड़ डालना है और अच्छे से उसको कूटना है सिलबट्टे पे, उसका रस निकालना है, उसके बाद ही उसको पीना है। और ऐसे ही पी लीजिए, कुछ प्रॉब्लम नहीं होता है। महंगी महंगी दवाइयों से भी असर नहीं होता जितना असर ये ड्रिंक से होता है। तो ये मैं बहुत मतलब मुझे लग रहा है ये मेरे पति ने मुझे ये पिलाया था एक बार, उसके बाद से मुझे बहुत ही अच्छा इसका रिज़ल्ट है। तो आई होप सो ये आपको अच्छा लगे। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट्स करिए। लव यू, बाय।